इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं वायनाड का एक ड्रीमी सा रिजॉर्ट, वायनाड की खूबसूरती, यहाँ के रास्ते और आने वाली दिक्कतें। बेसिकली एवरीथिंग जो आप एक लॉन्ग वीकेंड पर करने वाले हो। पहला है ट्रांसपोर्ट। यहाँ आप सिर्फ रोड से जा सकते हैं या फिर हेलीकॉप्टर या चॉपर से। खैर, अगर रोड से जा रहे हैं तो एक बात ज़रूर याद रखिएगा, कर्नाटका से केरला बॉर्डर पे अल्कोहल बिल्कुल भी ना ले जाइए, क्योंकि चेक पोस्ट ऐसी जगह पे आपको लगे मिलेंगे जहाँ सिग्नल्स नहीं आएंगे, फिर आपको कंप्लाई करना ही होगा। और वायनाड में जो भी अच्छे रिजॉर्ट हैं वहाँ के रास्ते कुछ ऐसे हैं, ऑलमोस्ट कच्चे, इसलिए हमारी वाली गलती बिल्कुल मत करिएगा, मीन्स सेडान लाने की। हमेशा हाई ग्राउंड क्लियरेंस की गाड़ी ले जाइए या रिजॉर्ट की व्हीकल मेन रोड तक बुलवा लीजिए। दूसरा है रिजॉर्ट। जैसे तैसे हम अपनी गाड़ी रिजॉर्ट तक ले आए, बट जैसे ही रिजॉर्ट में एंट्री ली तो सिर्फ ये वाटरफॉल की आवाज़ सुनते साथ ही हमारी सारी थकान निकल गई। फाइनली हमको हमारा रूम मिला जो बिल्कुल इस वाटरफॉल से लगा हुआ था। वैसे यहाँ के ऑलमोस्ट सारे रूम्स इसी हिसाब से बने हैं कि वाटरफॉल आसपास ही हो। यहाँ है नेचुरल वाटर पूल, खूब सारी हाइकिंग ट्रेल्स के साथ में लीचेस और डक्स। बाकी थोड़ी स्पोर्ट्स एक्टिविटी भी कर सकते हैं, लाइक ओपन बैडमिंटन, टीटी, स्विमिंग एट्सेट्रा। अब आते हैं खाने पर। खाना बेसिक साउथ इंडियन एंड नॉर्थ इंडियन होगा। ऑप्शंस थोड़े कम हैं और आसपास ज़्यादा रेस्टोरेंट्स नहीं हैं, तो आप बुकिंग करवाते टाइम फूड को इंक्लूड करना ना भूलें। इस रिजॉर्ट के पास है चाय के प्लांटेशंस, वहाँ भी आप एक चक्कर मार के आ सकते हैं। और ट्रैकिंग के लिए तो बहुत सारे ऑप्शंस ओपन हैं। वायनाड की ये 5 ऑफ बीट प्लेसेस जो आपको अपनी आइटिनरी में इंक्लूड करनी चाहिए वो हैं मीनमुट्टी वाटरफॉल, सूचीपारा वाटरफॉल, बनसुरा सागर डैम, नीलीमाला व्यू पॉइंट और कुरुवा आइलैंड। आप बस सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे ऐसे और वीडियोस आपको मिलते रहें और हम आपको और जगहों की जानकारी देते रहें अबाउट डूज एंड डोंट्स।